दोस्तों 90 के दशक के दिग्गज अभिनेता गोविंदा को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है। 1 अक्टूबर को गोविंदा को उनकी पिस्तौल से गलती से पैर में गोली लग गई थी और इस घटना के बाद गोविंदा को तुरंत हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया। गोविंदा के हॉस्पिटल होने से पूरी टीवी इंडस्ट्रीज में खलबली मची हुई है। दोस्तों गोविंदा के अस्पताल में भर्ती होने की खबर सुनकर उनकी फैमिली और कई बॉलीवुड सेलेब्स उन्हें देखने के लिए पहुंचे थे। लेकिन दोस्तों हैरानी की बात तो यह है कि इंडस्ट्रीज में उनके मौजूद गोविंदा के ये पक्के दोस्त उन्हें देखने तक नहीं पहुंचे, जबकि अभिनेता को एडमिट हुए 72 घंटे से ज्यादा का समय हो चुका है। लेकिन दोस्तों ये दोस्त अभी तक देखने नहीं पहुंचे। दोस्तों नंबर 1 पर है शिल्पा शेट्टी। शिल्पा शेट्टी भी गोविंदा को अपना दोस्त मानती आई है। शिल्पा और गोविंदा दोनों की काफी अच्छी दोस्ती रही है, लेकिन हॉस्पिटल जाकर अभिनेत्री ने भी अपने दोस्त का हालचाल नहीं लिया। दोस्तों नंबर 2 पर है अमिताभ बच्चन। अमिताभ बच्चन और गोविंदा के बीच भी अच्छी दोस्ती कायम है। हालांकि दोस्ती होने के बाद भी अमिताभ ने हॉस्पिटल में गोविंदा से मुलाकात नहीं की। नंबर 3 पर है संजय दत्त। दोस्तों बॉलीवुड की कई फिल्मों में संजय दत्त और गोविंदा ने भी साथ में काम किया। ये दोनों काफी अच्छे दोस्त भी रह गए। इन दोनों की दोस्ती के चर्चे पूरी टीवी इंडस्ट्रीज में थे। लेकिन दोस्तों ये खबर सुनकर भी संजय दत्त ने गोविंदा से मुलाकात नहीं की। और नंबर 4 पर है सलमान खान। दोस्तों सलमान और गोविंदा के दोस्ती के चर्चे पूरे बॉलीवुड में है। गोली लगने के बाद गोविंदा को देखने के लिए सलमान खान ने भी हॉस्पिटल का रुख नहीं किया। दोस्तों इन दोस्तों को लेकर आपकी क्या राय है? आप कमेंट कर अपनी अमूल्य राय जरूर देना।